अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं शाइस्ता बातें। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हम आपके लिए एक ज़बरदस्त और शानदार वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम आपको बलगमी खांसी ठीक करने के लिए एक आसान घरेलू टोटका बताने वाले हैं। आज की वीडियो बहुत खास है, इसे पूरा देखिएगा। ये घरेलू नुस्खा काली मिर्च की चाय है और ये आप अपने घर में ही आसानी से बना सकते हैं। काली मिर्च की चाय बनाने के लिए आपको इन अज्जा की जरूरत पड़ेगी। 1 चाय का चमचा काली मिर्च, 1 चाय का चमचा मेथी दाना और 2 कप पानी। अब आपको तरकीब बता देते हैं। मेथी दाना को पानी में तकरीबन 10 मिनट तक उबालें। इसी उबलते हुए मिक्सचर में काली मिर्च शामिल करें और मजीद 5 मिनट तक उबालते रहें। इसके बाद चाय को छान लें। चाय को गर्म ही पीना है, लेकिन ध्यान रहे आप इसे उतना ही गर्म पिएं जितना गर्म आप पी सकते हैं। ये अमल दिन में 2 बार करें। आपके गले को आराम मिलेगा और जल्द ही आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर खांसी ठीक नहीं हो रही है तो अपने डॉक्टर से रुजू करें। व्यूअर्स, वीडियो देखने का शुक्रिया। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। हम आपके लिए इसी तरह की अच्छी वीडियो बनाते रहते हैं, तो वीडियो को अभी लाइक करें, शेयर करें और जल्दी से शाइस्ता बातें यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। शुक्रिया।